हाँ, यहाँ आके मुझे बहुत रिलैक्स महसूस हुआ। थोड़ी महुआ रुख से आई हैं। तो अभी जो सेशन लिए हैं यहाँ पे, जी। तो कैसा लग रहा है? हाँ, यहाँ आके मुझे बहुत रिलैक्स महसूस हुआ। कहाँ से आए थे आप? मैं हाजीपुर से आगे महुआ रुख से आई हैं। क्या है परेशानी, क्या था आपको? मेरे घुटना में पेन होता था और कमर में। अच्छा। तो घुटना वाला तो कभी होता था, कभी ठीक है। कमर में 1 मंथ से मैं काफी परेशान थी। तो डॉक्टर से मिले थे, दिखाए थे या डायरेक्ट मेरे पास आ गए? पहले डॉक्टर से मिली थी, दिखाई भी थी, लेकिन वो लोग मेडिसिन देते थे तो थोड़े दिनों के लिए रिलैक्स हो जाता था, लेकिन फिर पेन शुरू हो जाता था। अच्छा। तो अभी जो सेशन लिए हैं यहाँ पे, जी। तो कैसा लग रहा है? हाँ, यहाँ आके मुझे बहुत रिलैक्स महसूस हुआ। तो घुटना में भी दर्द था आपका? जी, लेकिन अब वो बिल्कुल ठीक है। ठीक है ना? चलिए, ठीक है, धन्यवाद।